यहाँ पर आपको टू वे स्विच का कनेक्शन बतलाया जाएगा, टू वे स्विच का उपयोग किस तरह से किया जाता है और कहीं पर भी टू वे स्विच कनेक्शन किस तरीका से करते हैं, ये चीज़ आपको इसमें समझना। तो जैसे सबसे पहले डायरेक्ट मेन सप्लाई ले लिए हैं, जहाँ पे 220 वोल्ट AC हम लोग सप्लाई यहाँ पर देंगे। मेन सप्लाई ले लिए हैं। अब यहाँ से एक नेगेटिव वोल्ट एक पॉजिटिव वोल्ट, तो यहाँ से हम नेगेटिव वोल्ट यहाँ से ले लेते हैं और डायरेक्ट कनेक्शन टू वे स्विच में कर देंगे, ऊपर वाले सिरा पे या फिर नीचे वाले सिरा पे कर देना। यहाँ से इस पर कर दिया और यहीं से जस्ट क्या करना है, डायरेक्ट अगला टू वे स्विच के एक सिरा पे कर देना। जैसे यहाँ पे चल गया टू वे स्विच कनेक्शन। अब है प्लस वोल्ट, ठीक है, ये मेरा बल्ब हो गया, ये दो ठो है मेरा, दो टू वे स्विच। अब यहाँ से प्लस वोल्ट ले लेते हैं, प्लस वोल्ट लिए किस पे दे दिए और यहाँ से लेके अगला पे दे दिए। ये तो मेरा टू वे स्विच कनेक्शन हो गया। यहाँ पर मेरा जो मेन सप्लाई जाना रहता है 220 वोल्ट से, उसको दे दिए। अब यहाँ पर आता है बल्ब का कनेक्शन। बल्ब का कनेक्शन लेंगे, एक तार को क्या करेंगे डायरेक्ट यहाँ से लेकर के इसमें दे देंगे और एक तार को डायरेक्ट यहाँ से लेकर के इसमें दे देंगे। अब यहाँ पर बल्ब कैसे काम करेगा, ये कनेक्शन हो गया। अब ये यहाँ पर बल्ब किस तरीके से काम करेगा, ये चीज़ मेन समझना। देखिए यहाँ पर जैसे 220 वोल्ट से दिए, यहाँ पर सप्लाई दिए, यहाँ पर सप्लाई दिए, प्लस वोल्ट ये यहाँ पर दिए और यहाँ पर दिए, बल्ब का दोनों बीच में जुटा हुआ। अब यहाँ पर हम सबसे पहले ये स्विच हम दबाते हैं। मानते हैं कि ये मेरा स्विच अभी पहले मेरा ये जो है लीचा की ओर दबा हुआ, और लीचा की ओर दबा हुआ है, ये बीच वाला कनेक्शन है इसके साथ जॉइंट है, यानी कि ये जो सप्लाई आया यहाँ पे होते हुए इधर होते हुए इस पे सप्लाई पहुँच चुका है। ये सप्लाई, ये मेरा स्विच लीचा की ओर रहेगा तो ठीक है। और ये सप्लाई के कैसे करेंगे, अगर ये भी लीचा की ओर रहता है तो दोनों पॉजिटिव वोल्ट जाएगा, तो पॉजिटिव वोल्ट से जलेगा नहीं बल्ब। जस्ट देखो क्या करेंगे, ऊपर की ओर करेंगे, यानी कि बीच वाला स्विच कनेक्शन कहाँ हो जाएगा, अगर ऊपर की ओर दबाएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा। इसमें जब जॉइंट होगा तब क्या चलेगा, ये जो वोल्ट है इस होकर का आएगा और यहाँ पर चल जाएगा। इस तरीके से क्या चलेगा, यहाँ पर बल्ब जल गया, यानी एक लीचा एक ऊपर रहेगा तो मेरा बल्ब जल गया। अब हम ये स्विच को क्या करते हैं, लीचा कर देते हैं, ये स्विच को हम लीचा कर देते हैं। अब ऊपर से कनेक्शन कट हो चुका है। अब ये मेरा जो मेन सप्लाई है यहाँ पर जो अगर लीचा करेंगे, स्विच को दबाएंगे लीचा की ओर, तो ये जो है मेरा जॉइंट हो जाएगा यहाँ पे। जब यहाँ पर जॉइंट हो जाएगा तो क्या चलेगा, यहाँ पे ये भी इधर ही जॉइंट है तो ऑफ हो जाएगा फिर से बल्ब। तो हम क्या करेंगे, इसको ऊपर की ओर दबा देते हैं, तो इसको ऊपर की ओर दबाएंगे तो यहाँ पर जो कनेक्शन ये इधर से कट जाएगा और ये जो कनेक्शन मेरा यहाँ पकड़ लेगा। जब यहाँ पकड़ लेगा तो क्या चलेगा, यहाँ पे बल्ब ऑन हो जाएगा, यानी नेगेटिव जो है आपको इधर से मिल गया और पॉजिटिव आपको, नेगेटिव आपको पॉजिटिव इधर से मिल गया और नेगेटिव आपको इधर से मिल गया, तो बल्ब आपको जल जाएगा। यानी कि ये इस तरह से हम दोनों जगह से स्विच को हम कंट्रोल कर सकते हैं, यानी बल्ब को हम कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ से अगर दबाएंगे तो भी बल्ब ऑन ऑफ होगा और यहाँ पर तो यहाँ से भी दबाएंगे तो भी बल्ब ऑन ऑफ होगा। इसी तरीके से कनेक्शन आप आगे बढ़ाते चल जाइएगा और कोई दिक्कत नहीं होगा। हर एक टू वे स्विच कनेक्शन इसी तरीके से किया जाता है। अगर पसंद आए तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा।